So hey and what's up guys, this is Akhil and you are watching Techno Akhil। So guys यार, अगर आपका बजट है 35,000 रुपीज़ और आप जो कि एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो यार इस वाले वीडियो को अंत तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं जो कि बहुत ही बढ़िया गेमिंग पीसी बिल्ड बताऊंगा जिससे कि आप जो कि 60 FPS प्लस हर एक गेम में निकालोगे एट लो टू मीडियम सेटिंग्स में। बहुत ही कमाल का पीसी बिल्ड होने वाला है। तो यार वीडियो को अंत तक देखते रहिए। चैनल पर नया तो चैनल को जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को। सो गाइस वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर लेना गाइस। चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस यार, इस वाले पीसीबी में हमने जो कि प्रोसेसर यूज किया है वो क्या आता है, जो कि आता है इंटेल की तरफ से इंटेल कोर i3 9100F। सो गाइस बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है गाइस। 4 कोर्स 4 थ्रेड्स के साथ आता है। 9 जनरेशन का इंटेल का प्रोसेसर है गाइस। 3.6 गीगाहर्ट्ज की आपको जो कि बेस क्लॉक मिल जाती है। 4.2 गीगाहर्ट्ज की टर्बो मिल जाती है गाइस। 40 नैनोमीटर पे जो कि ये प्रोसेसर बेस्ड है। 65 वाट की जो कि टीडीपी आपको देखने को मिल जाती है। 6 MB की कैश मेमोरी आपको देखने को मिल जाती है गाइस। ये जो कि प्रोसेसर आपको जो कि सारे मॉडर्न AAA टाइटल्स में जो कि अच्छे खासे आपको FPS निकाल देगा गाइस। और गाइस प्राइस की बात करूँ तो 8,250 रुपीज़ की प्राइस है। प्राइस जो कि फ्लक्चुएट हो जाती है। अगर आप परचेज करना चाहते हैं लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से परचेज कर सकते हैं। सो गाइस मदरबोर्ड की बात करूँ तो इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि मदरबोर्ड यूज़ किया जो कि आता है ASUS की तरफ से प्राइम H310ME। सो गाइस बहुत ही बेसिक सा मदरबोर्ड है गाइस, ज़्यादा कुछ आप एक्सेप्ट नहीं कर सकते इस वाले मदरबोर्ड से। 2 GB DDR4 के आपको जो कि DDR4 के आपको जो कि रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं गाइस। बिल्कुल बेसिक सा मदरबोर्ड है गाइस। LGA 511 सॉकेट्स के साथ आता है। इस वाले प्रोसेसर को आराम से कैपेबल कर लेगा गाइस ये वाला मदरबोर्ड। सो गाइस हमारे प्रोसेसर को रन करने के लिए मोर ना इनफ है गाइस। प्राइस की बात करूँ तो 5,145 रुपीज़ की प्राइस है। प्राइस जो कि फ्लक्चुएट होती रहती है गाइस। अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से परचेस कर सकते हैं। सो गाइस रैम की बात करूँ तो गाइस हमने इस वाले पीसी बिल्ड में यूज किया कॉर्सर की तरफ से आने वाले वेंजेंस LPX DDR4 की 8 GB रैम गाइस। सो गाइस हमने जो कि 2400 मेगाहर्ट्ज की रैम यूज की है गाइस, क्योंकि यार इंटेल के प्रोसेसर जो कि 2400 से ज़्यादा मेगाहर्ट्ज जो कि रिक्वायर नहीं करते गाइस, इसलिए 2400 मेगाहर्ट्ज की रैम जो कि मोर देन इनफ है इस वाले पीसी बिल्ड को रन करने के लिए। तो गाइस अगर आप 300 मेगाहर्ट्ज की रैम लेते हैं तो गाइस वो जो कि आपको फुली वेस्ट हो जाएगी गाइस रैम। सो गाइस 2400 मेगाहर्ट्ज की रैम का प्राइस है 3,200 रुपीज़। अगर आप इस वाले रैम को परचेज करते हैं तो इस वाले प्रोसेसर को रन करने के लिए मोर देन इनफ है गाइस ये वाले रैम। लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके इस वाले रैम को परचेज कर सकते हैं। सो गाइस अभी बात कर लूँ ग्राफिक कार्ड के बारे में। तो गाइस ग्राफिक कार्ड हमने इस वाले पीसी बिल्ड में यूज़ किया है गैलेक्सी की तरफ से आने वाला GTX 1050 Ti। तो गाइस 4 GB का ग्राफिक कार्ड है गाइस। तो 1 क्लिक ओवर क्लॉकिंग एडिशन वाला ग्राफिक कार्ड है। 128 बिट की आपको जो कि ये मेमोरी बस देखने को मिल जाती है। DDR5 की VRAM आपको देखने को मिल जाती है गाइस। और जो कि 768 कूड़ा कोर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। 1392 मेगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक देखने को मिल जाती है। 1506 मेगाहर्ट्ज की जो बूस्ट क्लॉक देखने को मिल जाती है। 7 गीगाहर्ट्ज की मेमोरी कोड देखने को मिल जाती है। बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है। आपको जो कि सारे AAA टाइटल्स जैसे कि फार क्राई 4, रेड डेड रिडेम्पशन 2 में आपको जो कि लो टू मीडियम सेटिंग में आराम से 60 FPS निकाल के देगा ये वाला ग्राफिक कार्ड। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। प्राइस की बात करूँ तो 10,700 रुपीज़ की प्राइस इस वाले ग्राफिक कार्ड की आपको अभी देखने को मिल जाएगी। सो गाइस स्टोरेज की बात करूँ तो गाइस हमने इस वाले पीसी बिल्ड में यूज़ किया एक वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से आने वाले 1 TB का जो कि हार्ड डिस्क ब्लू हार्ड डिस्क यूज़ किए गए जो कि आपको 3,750 के अराउंड देखने को मिल जाएगा। और एक 120 GB की जो कि वेस्टर्न डिजिटल की SSD ग्रीन SSD यूज़ किए गए जो कि आपको 2,350 रुपीज़ की देखने की मिल जाएगी, जिसमें कि आप जो कि आपके विंडोज़ को इंस्टॉल करके आपके पीसी के परफॉर्मेंस को और जो कि इंक्रीज कर सकते हैं। सो गाइस अभी पावर सप्लाई यूनिट की बात करूँ तो गाइस हमने जो कि कॉर्सर की तरफ से आने वाली कॉर्सर VS 450 की पावर सप्लाई यूज़ की है गाइस, जो कि आपको बेसिक सी पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगी। ब्रेडेड केबल्स के साथ देखने को मिल जाएगी गाइस पावर सप्लाई। और जो कि आपको इस वाले पीसी को रन करने के लिए मोर देन इनफ आपको जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगी। प्राइस की बात करूँ तो 2,850 रुपीज़ की प्राइस है। परचेज करना चाहते हैं तो लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से परचेज कर सकते हैं इस वाले पावर सप्लाई को। सो गाइस कैबिनेट की बात करूँ तो गाइस हमने इस वाले पीसी बिल्ड में यूज़ की चिप्रोनिक्स की तरफ से आने वाले MX1 कैबिनेट गाइस मिड और गेमिंग कैबिनेट है। आपको जो कि एक
एलईडी आरजीबी स्ट्रिप सामने की तरफ देखने को मिल जाती है गाइस, और जो कि आपको टेम्पर ग्लास देखने को मिल जाता है। पीछे की तरफ 120 का आपको जो कि आरजीबी फैन प्री इंस्टॉल देखने को मिल जाता है। इसमें आपको जो कि पीएस शॉट भी देखने को मिल जाता है गाइस। बहुत ही अच्छा गेमिंग कैबिनेट है गाइस। ओवरऑल कम बजट में आपको जो कि बहुत ही अच्छा लुक वाइज भी बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात करूँ तो गाइस 2400 रुपीज की प्राइस है। परचेज करना चाहते हैं तो लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहां से परचेज कर सकते हैं। सो गाइस ये था हमारा कुछ पीसी बिल्ड गाइस। इस वाले पीसी से आप जो कि बहुत ही आराम से गेमिंग कर पाओगे गाइस। और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे नए तो चैनल को जो कि सब्सक्राइब कर लेना गाइस। मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।